भाई वीडियो लास्ट तक देखना, मजा आने वाला है। देखिए डॉक्टर साहब कैसे खांस रहा है। भाई डॉक्टर आ गया। देखा डॉक्टर साहब, ऐसे ही खांसता रहता है दिन भर। इसका खांसी किसी तरह से ठीक कर दीजिए। ये कैसा अबे तू खांसी है? टेंशन मत ले, आज साले को ऐसा भाई इंजेक्शन इंजेक्शन लगाऊंगा लगेगी कि खांसी। जिंदगी भर के लिए खांसी चला जाएगा। तुम इसका पैर पकड़ो। ओ भाई ये क्या? साला तुमको पता था भाई इतना नीचे गिर गया खतरनाक खांसी कैसे? है तो इसको बंद कर रखना चाहिए था। ओ भाई पकड़ में नहीं आ रहा है। डॉक्टर भी हैरान। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। धीरे धीरे जा रहा है इंजेक्शन लगाने के लिए। ओ भाई, ओ भाई ये कैसा खांसी है? पकड़ में नहीं आ रहा है रोगी।